मोटर चलाते हैं, हमिंग साउंड आता है, ये नॉर्मल है या प्रॉब्लम? चलिए सिंपल लैंग्वेज में समझते हैं। जब मोटर में करंट फ्लो होता है तो कॉइल के अंदर एक मैग्नेटिक फील्ड बनता है। ये मैग्नेटिक फील्ड 50 Hz के फ्रीक्वेंसी पर एक्सपेंड या फिर कंट्रास्ट होते रहता है। इसी वाइब्रेशन से हमिंग साउंड जनरेट होता है। ये नेचुरल साउंड है, हर मोटर थोड़ा बहुत करता है। प्रॉब्लम तब बन जाती है जब साउंड नॉर्मल से ज़्यादा हो। इसके कई सारे रीजन है, जैसे लूज लेमिनेशन, वाइंडिंग में फॉल्ट, आयरन कोर वाइब्रेशन, वोल्टेज कम ज़्यादा होना, लोड ज़्यादा होना। इन सब से हमिंग साउंड डबल हो जाता है। पहले मोटर के वोल्टेज को मेजर करिए, फिर चेक करिए मोटर ज़्यादा लोड में तो नहीं चल रही है, बैरिंग टाइट है या ड्राई, कॉइल गर्म हो रही है या नहीं, बॉडी लूज तो नहीं है। ज़्यादा हमिंग का सीधा मतलब मोटर स्ट्रेस में काम कर रही है। तो भाई थोड़ा हमिंग नॉर्मल है, पर ज़्यादा हमिंग प्रॉब्लम का साइन है। अगर कंटिन्यूसली ऐसा हो रहा है तो ओवरलोड, लूज पार्ट या फिर वाइंडिंग इशू हो सकता है।